हाय फ्रेंड्स, आज का हमारा टाइटल है शुड वी फॉरगिव। आइए आज की शुरुआत हम एक कहानी से करते हैं। हर कहानी कुछ कहती है और हमारी ज़िंदगी के साथ रहती भी है और बहती भी है। तो फ्रेंड्स, आज की कहानी है एक राजा और एक मंत्री की। एक राजा था, उसके 10 जंगली कुत्ते थे। जब लोग गलती करते तो वो उन कुत्तों का इस्तेमाल उनको मारने के लिए करता था। एक बार कुछ ऐसा हुआ कि राजा के एक पुराने मंत्री से गलती हो गई तो राजा क्रोधित होकर उस मंत्री को शिकारी कुत्ते के समक्ष फिकवा देने का आदेश दिया। राजा ने मंत्री से उसकी आखिरी इच्छा पूछी तो मंत्री ने बोला, महाराज मुझे सिर्फ 10 दिन का समय दे दीजिए, फिर आप मुझे जो सज़ा देंगे मुझे वह स्वीकार होगी। राजा ने उसकी बात मान ली। 10 दिन बाद राजा के सैनिक उस मंत्री को पकड़ कर लाते हैं और उन जंगली कुत्तों के सामने फेंक देते हैं, परंतु वे कुत्ते उसको मारने की जगह उससे प्यार करते हैं। तभी राजा बहुत आश्चर्य हो जाता है। वह पूछता है, ये कुत्ते मेरी आज्ञा का पालन क्यों नहीं कर रहे। तभी मंत्री बोलता है, मैंने ये 10 दिन उन कुत्तों की सेवा करने में निकाल दिए महाराज, इसलिए वो मुझ पे टूट पड़ने की जगह मुझसे प्यार जता रहे हैं, क्योंकि वो मेरी 10 दिन की सेवा नहीं भूल पाए। लेकिन दुख तो मुझे इस बात का है कि आप प्रजा के प्रिय स्वामी होकर मेरी 10 साल की भक्ति भूलकर आप एक छोटी सी मेरी गलती भी माफ़ नहीं कर पा रहे। राजा को अपनी गलती का एहसास हुआ। तभी तत्काल उसने अपनी मंत्री से बोला, मुझसे गलती हो गई। तो दोस्तों, कई बार ऐसा होता है हम इस राजा की तरह अपने दोस्तों से बरसों की अच्छाई भूलकर उनकी एक पल की बुराई को इतना मान लेते हैं कि हम उनको कभी माफ़ नहीं करते हैं। तो दोस्तों, हम उनको एक गलती की इतनी बड़ी सज़ा देते हैं कि उससे कभी बात नहीं करते। तो मेरे प्यारे दोस्तों, क्या आपको नहीं लगता हमें दूसरों की गलतियाँ एक्सेप्ट कर उन्हें माफ़ कर देना चाहिए? जीवन में महान वही होता है जो दूसरों को क्षमा करना जानता है। सो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। जाते जाते सिर्फ आपके लिए एक खूबसूरत सा गाना मेरी तरफ से। मुझसे मैं जानता हूँ, पर अब भी तुझे मैं अपनी जान मानता हूँ। एक आखिरी मौका दे मुझे, आज भी मैं तुझे अपनी शान मानता हूँ। सिर्फ सांसे ही तो जब तेरी याद आती है, याद में तेरी साथिये भी छोड़ जाती है। गलती तो सबसे होती है, गलती मुझसे भी हो गई, अब माफ भी कर दे मुझे, क्यों दूर इतना हो गई। एक गलती के लिए क्यों साथ छोड़ गई तू, क्यों मोड़ गई तू, क्यों बेनिशान सा निशान छोड़ गई तू। हाँ हो गई गलती मुझसे भी।